अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर के अंदर हार्ट साउंड सुने थे, ठीक है, जो S1, S2, S3 हार्ट साउंड। आज देखेंगे क्या इनको हम स्टेथोस्कोप के साथ हम क्या पालपेट कैसे करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे हम देखेंगे तो स्टर्नम के अंदर कौन सी स्ट्रक्चर आ जाती है, ठीक है। तो स्टर्नम के अंदर जो हमारी रिब्स आ जाती है, स्टर्नम आ जाता है, ठीक है। और वहां पे इंटरकोस्टल स्पेस होती है, वहां पे जो होती है मीडिया स्प्रिंग के अंदर, यहाँ पे हमारी हार्ट प्रेजेंट होती है। तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट हम क्या करते हैं, एक्सटर्नल नोज को पालपेट करेंगे, ठीक है। जैसे जाएंगे एक्सटर्नल नोज को पालपेट करके फिर कहाँ जाएंगे, यहाँ पे होगी किसको पालपेट करेंगे हम, क्लिप्टर को पार करके हम फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस को पालपेट करेंगे। फर्स्ट कौन सी साइड पे करेंगे, राइट साइड पे, ओके। राइट इंटरकोस्टल स्पेस कौन सा, सेकंड। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे रखेंगे तो ये हमें डायफ्राम रखेंगे तो वो कौन सा जो साउंड सुनाई देगा, कौन सा, यहाँ पे सुनाई देगा हमें एरोटिक जो हमारे वाल होंगे, ठीक है, एरोटिक जो साउंड होंगे वो आएंगे। और जहां से ही मूव करेंगे हम सेकंड इंटरकोस्टल लेफ्ट की तरफ, तो वहां पे भी हमें कौन से, यहाँ पे पल्मोनिक, यहाँ पे एरोटिक, और यहाँ पे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑफ द राइट लेफ्ट साइड कौन से होंगे, पल्मोनिक साउंड। और यहाँ पे जैसे दो इंच जहाँ पे रखेंगे, रख के फिर क्या करेंगे, फिर नीचे जाएंगे तो वो कौन सा स्पेस आ जाएगा, थर्ड। वहां पे अर्थ साउंड आ जाएंगे, या हमारे जो एबनॉर्मल हार्ट साउंड आते हैं वो हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे साउंड मिल जाती है थर्ड इंटरकोस्टल। ये कौन सा स्पेस है हमारा, थर्ड है, ये फोर्थ है, ठीक है। ये हमारा जो थर्ड था, फर्स्ट सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस है। यहाँ पे कौन सी साउंड मिलेगी, यहाँ पे हमारे जो ट्राइकस्पिड बार होते हैं इनकी साउंड मिलेंगी। और जो हमारा जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस होगा, यहाँ मिड क्लेविकुलर स्पेस, क्योंकि हम जो क्लेविकल होगा ना उसको लेफ्ट एंड राइट हाफ में डिवाइड करेंगे इक्वल हाफ में, तो ये एक इमेजिनरी लाइन निकलेगी, वो क्या कहलाएगी, मिड क्लेविकुलर लाइन। तो जैसे ही जाएंगे तो फिफ्थ इंटरकोस्टल के बिल्कुल उस लाइन में जाएंगे तो ये हमें फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिलेगा। और यहाँ पे हमें एक साउंड मिलता है, उसको एपिकल साउंड, यहाँ मेटल वाल का साउंड बोलते हैं, ये सबसे ज्यादा से ज्यादा साउंड पाया जाता है, ठीक है। तो ये हमारे ऐसे ही साउंड आ जाते हैं। तो ये साउंड कहाँ पे होते हैं, सेकंड इंटरकोस्टल राइट की तरफ और सेकंड इंटरकोस्टल लेफ्ट की तरफ, ये एरोटिक, ये पल्मोनिक। और यहाँ पे जो थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस होगी वो शाबाश कौन सा साउंड होगा, अर्थ साउंड। और जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस होगी, यहाँ पे कौन सा साउंड होगा, ट्राइकस्पिड साउंड। और यहाँ पे जो आएगा फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में वो आएगा हमारा माइट्रल वाल, या एपिकल साउंड ऑफ हार्ट हमें सुनाई देगा। ये लिखे पढ़े हैं हमारे सारे डेमोन्स्ट्रेशन लिखी पड़ी है, डायग्राम बनी पड़ी है। दिस इज द चेस्ट कैविटी, दिस इज द स्टर्नम, these are the ribs and these are the intercostal spaces of the ribs, ठीक है। इनके हिसाब से इनको पालपेट करके हम क्या करते हैं, हार्ट के साउंड मालूम करते हैं। थैंक यू।